या हुल्ले। अरे अरे मम्मी मेरी स्लाइम दे दो। अरे रो क्यों रहा है? वो मम्मी ने मेरी स्लाइम ले ली। वो तो मैं घर पे ही बना दूंगा। क्या सच में भैया? चल आजा। हाँ चलो। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए थोड़ा सा पानी, फिर इसमें डालेंगे सीक्रेट पाउडर, अब इसमें डालेंगे फेविकॉल, उसके बाद ग्लू स्टिक भी, अब इसमें थोड़ा सा कलर ऐड करेंगे और उसके बाद घुमाते जाओ घुमाते जाओ घुमाते जाओ और ये ले तैयार है तेरी स्लाइम। अरे वाह।